अस्सलाम वालेकुम वीवर। एसी के रिलेटेड जितना भी टूल है आज उसका रिव्यू करेंगे। वीवर, सबसे पहले ड्रिल मशीन आ जाती है। ड्रिल मशीन का काम यह है कि आपने इंडोर यूनिट की प्लेट जब फिटिंग करनी है, प्लेट की फिटिंग करनी है, पाइपों का होल लगाना है या आउटडोर यूनिट की ब्रैकेटें लगानी है, तो उसके लिए ड्रिल मशीन का इस्तेमाल होता है। रावल प्लग लगाने के लिए या रावल बोल्ट लगाने के लिए ये ड्रिल बिट इस्तेमाल होते हैं, एलटी बिट इस्तेमाल होते हैं और ये एलटी मशीन है। उसके बाद वायर कटर, नोज़ प्लास और प्लास का इस्तेमाल किया जाता है। यूनिट को लेवल में लगाने के लिए लेवल का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद स्प्रिंग बेंडियर है, पाइप को बेंड करने के लिए इस्तेमाल होता है। एडजस्टेबल रेंच है, स्क्रू रेंच, इनका भी इस्तेमाल फ्लेयर नट टाइट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हथौड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। ये फ्लेयरिंग टूल आ जाता है, 6, 8, 7, 8 का फ्लेयरिंग टूल है। ये वाइस है, एनुअल, ये आदि का 1/4 का फ्लेयरिंग टूल है। ये ट्यूब कटर है। ये स्क्रू ड्राइवर है, ये स्क्रू ड्राइवर है। हल्की सेट है। ये सर्विस वाल है, आदि का सर्विस वाल है, 1/4 का सर्विस वाल है। ये कापर के राड हैं जो कापर के वेल्डिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। ये रावल प्लग है, स्क्रू हैं। ये गेज है, लो प्रेशर गेज है और ये साथ उसकी लीडें हैं। और ये जो रेड वाली लीड है जो गेज के निचले हिस्से से आउट होती है, ये यूनिट को लगती है, सर्विस वाल्व के साथ लगती है। और उसके बाद जो लेफ़्ट साइड से गेज आउट होती है, ये येलो वाली, ये सिलेंडर के साथ लगती है। सादा एसी स्प्लिट यूनिट उनको डायरेक्ट ये सर्विस वाल्व को लीड डायरेक्ट लग जाती है। लेकिन जो इन्वर्टर यूनिट हैं उनके साथ ये इन्वर्टर लगाएंगे तो इसके साथ हमारी ये लीड टाइट होगी, तो हम गैस को चार्ज कर सकेंगे। उसके बाद ये एम्पेयर मीटर है, जब यूनिट इंस्टॉल हो जाए तो इसके एम्पेयर चेक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये पीटी यूनियन है, कापर के दोनों पाइपों को आपस में जोड़ने के लिए इस्तेमाल होती है। ये कापर की एल्बोएं, ये यूनियन है कन्वर्टर, ये कन्वर्टर है और इसका इस्तेमाल गाड़ियों के एसी में गैस चार्ज करने के लिए इस्तेमाल होता है। उसके बाद ये पिन वाल हैं, छोटे पिन वाल जो सर्विस वाल में लगे होते हैं। अगर ये लीक हो जाएं तो ये रिप्लेस कर लेते हैं, रिप्लेस हो जाते हैं। ये चार्जिंग लीड की रबड़ है। ये सर्विस वाल है, सर्विस वाल की पिन अगर लीक हो जाए तो ये पिन वाल का डेड कैप है, इसकी मदद से इसे खोल लेते हैं। इजी खोल के हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं।